सबसे पहले आप इसका साउंड सुने, फिर इसी साउंड को सेट करने का तरीका बताऊंगा। तो ये चेक कर सकते हैं, इसका पिस्टन भी बिल्कुल सीज हो गया है। ये आप चेक करें तो ये बिल्कुल ही पिस्टन ख़त्म है। ये पिस्टन अब न्यू डालेंगे और ये आप इसीलिए आपको दिखा रहे हैं। और ये चेक कर सकते हैं, इसके अंदर पिस्टन पिन भी बिल्कुल ढीली है, इसके अंदर लूज़ है कनेक्ट रॉड के अंदर। ये आप चेक कर सकते हैं, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये चेक करें बिल्कुल ही लूज़ है। अब न्यू पेन पे जो है वो लेके इसमें फिट करेंगे। तो ये चेक करें, ये न्यू पेन लेके आया हूँ, इसी को चेक करेंगे कनेक्ट रॉड को। अगर ये सही है तो ठीक है, नहीं तो हम इंजन खोलेंगे। तो ये चेक कर सकते हैं, इसके अंदर बिल्कुल ही प्ले नहीं है, तो हम ये जो है न्यू डाल देंगे। और ये देख सकते